नमस्कार परभणी न्यूज मध्ये आपलं स्वागत करतो मी दिलीप बनकर परभणी गुरुवारी दिनांक सहा मार्च दोन हजार पंचवीस रोजी सायंकाळी पाच वाजता बेरुग्णा सभागृह परभणी या ठिकाणी भारत मुक्ती मोर्चा राष्ट्रीय पिछडा वर्ग मोर्चा ओबीसी मोर्चा बहुजन क्रांती मोर्चा राष्ट्रीय परिवर्तन मोर्चा यांच्या संयुक्त विद्यमाने राष्ट्रीय मूलनिवासी बहुजन समाज जोडो यात्रा जिल्हास्तरीय महाप्रबोधन कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले होते यावेळी माननीय संविधान विश्लेषक औरंगाबाद जाधव राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बामसेब नवी दुण दिल्ली यांच्या हस्ते हे उद्घाटन करण्यात आले अध्यक्षता वामन मेश्राम साहेब राष्ट्रीय अध्यक्ष भारत मुक्ती मोर्चा नवी दिल्ली यांची प्रमुख उपस्थिती होती यावेळी प्रमुख वक्ते म्हणून टी जी नाथ भजन प्रदेश प्रभारी भारत मुक्ती मोर्चा विकास पाथरीकर प्रदेश अध्यक्ष लहूजी क्रांती मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष राष्ट्रीय किसान मोर्चा ऍडव्होकेट विनोद आंभोरे प्रदेश कार्याध्यक्ष बहुजन मुक्ती पार्टी विद्यार्थी मित्र शेख रफिक बळीराम आरगडे बबा नान्ना मुळे मोहम्मद रफी फारोकी प्रमुख अतिथी टी टी सुभेदार मुंजाजी नरसाळे पाटील रवी सोनकांबळे पुनमसिंग सिंग टाक धम्मदीप भयारोडे मनपा सदस्य शेख कलीम शेख सलीम ॲडव्होकेट धनराज सोनकांबळे डॉक्टर सुनील जाधव किशोर रनेर शेख मुझफ्फर कचरूदादा गोडबोले यावेळी संविधान रक्षक योद्ध्यांचाही सत्कार करण्यात आला प्रेमनाथ सूर्यवंशी भाया वाकोडे धम्मदीप मोगले चंद्रकांत जोंधळे वच्छलाबाई मानवते सुनंदाबाई सोनकांबळे सतीश भालेराव आशिष बनसोडे अमरदीप सोनकांबळे संतोष खरे सिद्धार्थ रायगड राजू विकास टोंगराज आत्माराम राऊत साई नरवाडे अमोल जोंधळे महादेव नवरे सुनील आळणे आदित्यनंद किरण सावंत आदींचा सा यावेळी सत्कार करण्यात आला अध्यक्षता वामन मेसराम साहेब यां राष्ट्रीय अध्यक्ष भारत मुक्ती मोर्चा नवी दिल्ली यांनी भारतीय लोकशाही वाचवण्यासाठी देशातील निवडणुका हा ईव्हीएम मशीनऐवजी बॅलेट पेपर मतपत्रिकावर घेणे महत्वाचे पाऊल ठरेल एक चर्चा समूहाची जाती आधारित जनगणना व करणे न करणे हे ओबीसी समूहासोबत शासक जातीची धोकाधडी नाही काय आर एस एस बी जे पी द्वारे बहुजन महापुरुषांच्या व संविधानाचा वारंवार जाणीवपूर्वक अवमान करणे हे शासक जातीचे षडयंत्र तसेच परभणीतील भारतीय संविधानाच्या प्रतिकृती विटंबना निर्भराध लोकांना अमानुष मारहाण करून गुन्ह्यात अडकवणे आणि शहीद सोमनाथ सोरेंशी यांची निर्गुण हत्या व शहीद लोकनेते विजय वाकडे बाबा यांचा संशयास्पद मृत्यू एक चिंतन या विषयावर अध्यक्ष वामन विश्राम यांनी संबोधित केले राष्ट्रीय बहुजन क्रांति मोर्चा राष्ट्रीय परिवर्तन मोर्चा इन सभी संगठनओं के द्वारा जिला स्तरीय प्रबोधन कार्यक्रम का आयोजन किया गया है और इस प्रबोधन कार्यक्रम के लिए जो विषय चर्चा करने के लिए रखे गए हैं वो विषय है भारतीय लोकशाही बचाने देशातील देश या ईवीएम मशीन एवली बैलेट पेपर मत पत्रिके वेने महत्व के पाउल चर्चा दोन ओबीसी जाती समूह की जी आधारित जनगणना न करने ये ओबीसी समाज सोब शासक जी के धोखाधड़ी नहीं का तीसरा आर एस एस बीजेपी द्वारे बहुजन महापुरुषांवत संविधान का वारंवार जानेपूर्वक अपमान कर शासक जी सुधेयर तसे पर भारतीय संविधान प्रतिकृति की विटंबना मनुष्य शहीद सोमनाथ सूर्यवंशी निर्गुण हत्या व शहीद नेते विजय बाघोले बाबा एक संशय अनेक विषय यह लोगों के सामने रखे गए हैं बहुत सारे विषय साथियों यहाँ विषय में परवनी तिल भारतीय संविधान चार प्रतिकूल चीज़ निरपराध लोकान्ना मानुष मारहान करूँगा न्याय अर्थों ने अनिश्चित सोमनाथ सूर्यवंशी शेखी ने हत्या व शहीद लोक नेते विजय वाकोड़े बाबा संचार मृत्यु खास करो परिभाग मुद्दा धरू मुद्दे ये, या ये है है। रखे हुए मुद्दे तो क्यों हो है? ये जो है सा सरकारी यंत्रणा के द्वारा पुलिस के द्वारा इन पुलिस लोगों की व्यवस्था लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए की गई है भारतीय संविधान के द्वारा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए पुलिस व्यवस्था है और पुलिस ही लोगों की हत्या करने तक का काम कर रही है यानी सबसे बड़ा अपराध भारतीय संविधान या भारतीय जो कानून प्रणाली है या दंड विधान है उसमें हत्या सबसे बड़ा अपराध माना गया है और ये अपराध केवल परभनी में नहीं हो रहा है तो सारे महाराष्ट्र में सारे देश भर में इस तरह की घटनाएं हो रही हैं क्यों हो रही है हो रही? मैं आप लोगों के सामने ये सवाल इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि मैं आपको वो बात समझाना चाहता हूँ कि ये क्यों हो रही है ईवीएम मशीन के द्वारा अगर सरकार चुनकर आने लगे और सरकार बनाने वाले लोगों को ऐसा लगे कि हम लोग मतदाताओं के द्वारा सरकार बनाने की कोई जरूरत नहीं है ईवीएम मशीन का मैनेजमेंट करने के आधार पर सरकार बनाई जा सकती है तो किसी को भी गोली मारकर उड़ा दो चिंता करनी संविधान सभा में सारे के सारे वकील नहीं थे तो संविधान सभा में चुनकर जाने वाले लोग थे रिप्रेजेंटेटिव थे वो सारे वकील नहीं थे जब बहस होती थी तो बहस में वो सारे गैर वकील लोग पार्टिसिपेशन करते थे सजेशन देते थे और बहुत बार उन सजेशनों को बाबा साहब अम्बेडकर स्वीकार करते थे मानते थे वो वकील ना होने के बावजूद भी मानते थे तो संविधान को हम लोगों को एक मौलिक दस्तावेज इस संदर्भ में ध्यान रखना चाहिए कि यदि आप मनुस्मृति को पढ़ लो मनुस्मृति ने आप लोगों को किसी प्रकार का कोई अधिकार नहीं दिया और संविधान ने मनुस्मृति को पूरी तरह से रद्द कर दिया और सभी मनुष्य मात्र को बराबरी के अधिकार घोषित कर दिया हर साल के को का अधिकार हुआ। इसके आधार पर क्या हुआ सारे इंसान बराबर है कम से कम राजनीतिक रूप से वोट का अधिकार राजनीतिक है और सभी 21 इक्कीस 21 साल के व्यक्ति को बाद में उसे 18 साल कर दिया गया जब बाबा साहब अम्बेडकर ने लिखा था इक्कीस साल ही था बाद में राजीव गांधी के बाद राजीव गांधी के दौरान अठारह साल हुआ तो जो संवैधानिक अधिकार है हमारे लोगों के उसके बारे में कम से कम हम लोग अपने लोगों को तैयार करें और उसे अमल में लाने की कोशिश करें अमल में कैसे आएगा